Yes. Very good morning, students. So we are back with this new sentence, and then today again we'll learn new sound, right? So I hope you all practice well at your place. And I received a homework from Reena and Manjari Jindal. Thank you for doing your homework. Okay, good going. I've already corrected and sent today's homework also. Okay. So when you write, I understand somewhere like you people have a difficulty where to use has and have. मैंने ध्यान दिया अभी भी मंजूरी जिंदाल जी ने हैज एंड हैव में थोड़ा गलती किया और दूसरा यस एवरीवन गुड मॉर्निंग थैंक यू फॉर योर विशेस ओके और दूसरा क्या है मैंने क्या ध्यान दिया है कि आपको जब किसी का है कहाँ पे प्लूरल डालना कहाँ पे एस डालना कहाँ पे अपोस्ट्रोफी एस डालना आपको नहीं समझ में आ रहा है बहुत जगह पे गलती हो रही है तो वहां पर हम टेंस पढ़ेंगे चैप्टर तब हम आपको सिखाएंगे ओके I will definitely cover the chapter 10s for you, which will be very, very helpful for you to speak English. Half of your English, speaking skills will get sorted. Okay, let's go to this. We'll start reading. Yes, right. Come on. So, this is a sight word. She is deaf. तो यहाँ पे ए कर रहा है शॉर्ट साउंड कर रहा है डेफ ओके ई नहीं कर रहा है ओके स्प्रेड स्प्रेड द बटर बटर ऑन द ब्रेड ओके स्प्रेड द बटर जैसे मंजरी जिंदाल जी आपने लिखा था चीज स्प्रेड ऑन बटर ऐसे करके कुछ सेंटेंस लिखा था चीज स्प्रेड ऑन बटर तो चीज क्या एक पर्सन है क्या कि चीज ने खुद ही बटर पे स्प्रेड किया ठीक है ना तो स्प्रेड द बटर अगर किसी को बोलना है आपको आप बोलोगे बटर को चीज पर स्प्रेड कर मीन ब्रेड पर स्प्रेड करो तो आपने लिटरली हिंदी में हम बटर को पहले बोलेंगे फिर बाद में बोलेंगे बटर को ब्रेड पे स्प्रेड करो तो आपने लिटरली हिंदी से इंग्लिश को ट्रांसलेट करके ऐसे जैसे चीज को बटर पे ब्रेड पे स्प्रेड करो को ऐसे ही लिटरली ट्रांसलेट करके लिखा है ऐसा नहीं होता है यू हैव टू राइट स्प्रेड द चीज ऑन द ब्रेड और स्प्रेड द बटर ऑन द ब्रेड ओके क्लियर so don't do that mistake don't translate literally from hindi to english हिंदी में एक सेंटेंस सोच के उसको इंग्लिश में लिटरली ट्रांसलेट मत कीजिए गलत आएगा क्योंकि जैसे हम पूछते हैं आपका नाम क्या है ऐसे पूछते हैं मगर आपका नाम क्या क्या कहाँ पे आया आपका नाम नाम के बाद क्या आया मगर इंग्लिश में क्या होता है पहला व्हाट आता है पहला क्या आता है What is your name ऐसा आता है इंग्लिश में तो लिटरली अगर ट्रांसलेट करेंगे ना आपका नाम क्या है आप यू नेम व्हाट अगर लिटरली ट्रांसलेट करेंगे तो क्या आया यू नेम व्हाट ऐसे आ गया तो गलत आएगा सो नेवर ट्रांसलेट literally from word to word as from a sentence okay English and Hindi both are different only you can learn the spelling I mean meaning for that एक मीनिंग क्या होती है एक चीज की बटर माने मक्खन होता है ऐसे एक एक मीनिंग आप लिख सकते हो मगर सेंटेंस फ्रेज करने के टाइम में ध्यान रखने का सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट वो सब मैं आपको टेंस में सिखाऊंगी ओके अंडरस्टूड व्हाट आई वांट टू से यस यस मंजरी जिंदाल सेज ओके गुड गुड हेल्थ यहाँ पे देखिए दो डायग्राफ है हेल्थ इज health okay health is wealth then now put is a sight word please note down put is a sight word pat पट आएगा अगर हम इसको साउंड लेके पढ़ेंगे तो देखिए पट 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 आ रहा है ओके इट्स पुट राइट सो उ साउंड कर रहा है तो इसलिए इसको साइट वर्ड या तो यू जो है उ साउंड कर रहा है यहाँ पे PUT पुट पुट ऑन द sweater put on the sweater wear the sweater भी बोल सकते हैं put on the sweater take off the sweater भी बोल सकते हैं all right he is dead he is
dead. The at that birds feather. 3 डायग्राफ है यहाँ पे, देखिए feather, यहाँ पे ए साउंड कर रहा है, इस pretty pretty. Okay, I got a green thread. I got a green thread. Clear? So we have seen sentence also in. So we saw E. 2 sounds of E are there. One is E and EA. दोनों भी E sound करता है. मगर ये जो EA है, eh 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 साउंड करता है, यानी कि जो शॉर्ट साउंड है, कभी कभी ये साउंड भी करता है. ओके, ऑल राइट. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट. यस, shall be any doubts in this EA and these two EA? Any doubts? Please type doubt. क्लियर है तो क्लियर करके टाइप कीजिए, सी करके टाइप कीजिए, तो मैं नेक्स्ट साउंड पे जाऊंगी. ओके, राइट. Shall I go? Proceed. Okay, no one says, everyone says clear. Good. I will rub the board. Okay. Or do you want me to wait for 2 minutes? Everyone says clear. Sunita says clear. Pooja Devi says clear. Reena says clear. Very good. Good. Okay. Right. So I will rub the board and then we'll proceed further. Okay. So now we will learn. I will give you for now 5 or 6 words where if I say EA makes what to say? EA makes like मंजरी जिंदाल जी आपने लिखा था appear, where, इतने ही वर्ड्स हैं, ज्यादा नहीं है बस. तो आप ये भी लिख लीजिए. ये इसको ट्रिकी वर्ड भी पढ़ सकते हो या तो साइट वर्ड भी पढ़ सकते हो. हम लोग इसको ट्रिकी वर्ड पर पढ़ाते हैं, मगर मैं बच्चों को ये भी बता देती हूँ कि कहाँ पर ये 2-3 वर्ड्स में ही. यहाँ पे देखिए, अगर हम इसको फकीर पीर करके पढ़ेंगे, अगर हम डबल ई का साउंड, जो ई का साउंड है वो पढ़ रहे हैं तो पीर करके आएगा. अगर हम जो ए ए ए का साउंड है वो पढ़ेंगे तो पैर आएगा. तो इधर फिर ए ए ए ए ए ए जो ए अपना नाम बोलता है ना, प एर फेर, ब एर बेर, ब एर वेर, स्वेर स्वेर, ग ये ग्रेट नहीं आएगा, सॉरी, यहाँ पे ग्रेट ही वहां पर ही आएगा. यहाँ पर ब ए ए ए आ रहा है, देखिए ए आ रहा है, ए नहीं आ रहा है. ब्र ब एक ना एट ब्रेक ए आ रहा है यहाँ पे. ओके, राइट. सो ये 2-3 वर्ड्स लिख लीजिए वापस. ग्रेट, ग ए आ रहा है, ए आ रहा है. ग्रेट नहीं आ रहा है, सॉरी, इधर ग्रेट यहीं पर ही आएगा. राइट. तो ये जो है ए का लॉन्ग साउंड जो है ए, इतने ही वर्ड्स हैं, तो बस उतने ही हैं, ज्यादा नहीं है. तो इसको आपको अगर साइट वर्ड करके पढ़ना है तो पढ़िए, नहीं तो आपको ऐसे मेमोराइज करना है तो भी मेमोराइज कीजिए. स्पेलिंग मगर ये ही आएगा, मगर पढ़ने के टाइम में हम लॉन्ग ए का साउंड वर्ड यूज करते हैं. मैम जी, कल की वीडियो अपलोड इन ग्रुप मैम प्लीज. ओके संजू निषाद जी, आपको लिंक भेजा गया होगा. अगर आप वो लिंक क्लिक करेंगे तो सारे वीडियोस आ जाएंगे आपको. आप को ऑलरेडी लिंक भेजा हुआ है ना, तो सब वीडियोस उसी लिंक में रहेंगे. अगर आप वो लिंक क्लियर, नहीं तो मैं कार्तिक को बोलूंगी संजू जी. ओके, ऑल राइट. सो यस,
सो पैड, बैड, इसलिए इसको बियर करके नहीं बोलते हैं, टेडी बियर नहीं बोलते, टेडी बेयर, ए बैड, स्वेर, ग्रे, ग्रेट, ब्रेक, क्लियर, all right. So then now we are going to the new sound now. So I have told you. Now what did you know? EA makes one more sound. One is E sound. I'll write it this way. This will be better. E sound, and then one is A sound, one is A sound. ठीक है, जब मैं लाइन खींचूं तो उसका मतलब क्या है, उसका लॉन्ग साउंड, लॉन्ग वाल बोलते हैं, इसको शॉर्ट वाल बोलते हैं, इसको भी लॉन्ग वाल बोलते हैं। ठीक है, तो तीन तरीके के साउंड है, ये सिर्फ 1% वर्ड्स में ही आएगा, और ये 90% ऑफ द वर्ड्स में आएगा। ये जो है 9% मान लीजिए, अगर 100% हम कैलकुलेट करेंगे तो सिर्फ जो ए साउंड है 9% वर्ड्स में है, जो ए साउंड है वो 1% ही है, और 90% आपको जो ई ए का कॉम्बिनेशन आएगा तो आप ई करके ही पढ़ोगे। क्लियर? ओके, तो ये एक रफली एक आपको दे दिया है कि कैसे वर्ड्स इंग्लिश में रहते हैं। ओके, यस, शैल आई रब द बोर्ड? यस, तो पढ़ने में इजी आ जाएगा आपको, ट्रायल एंड एरर मेथड में हो जाएगा। जब आप लिखते हो तब आपको ए का साउंड आएगा, तो हो सकता है कि आप ए लिखो, हो सकता है जब आपको ई का साउंड हुआ है तो आप ये भी लिख सकते हो, ये अगर स्पेलिंग में ये है आप ये भी लिख सकते हो, तो वहां पे सिर्फ आपको वर्कआउट करना है, पूरी स्पेलिंग को रट्टा नहीं लगाना है। क्लियर? पढ़ने में इजी हो जाएगा आपको। Let's go to the one more sound now. We are going to learn. Oh, ooh. This is big O and oh, ooh. आज हम क्या करने वाले हैं? उफ, ऊ। तो हम, आपको मैंने एक्शन पहले ही बता दिया था। आप क्या करोगे, आपकी आंखें के आगे आपके, आपका हाथ को ऐसे घुमा के राउंड करोगे और बोलोगे ऊ। बड़ा ऊ है तो और बड़ा राउंड करोगे, मैंने एक्शन आपको जब मैं सामने वीडियो पे आई थी आपको बताया था मैंने, ठीक है ना? यस, तो आपको एक्शन याद आने के लिए मैंने बताया ओ, ओ। अभी ये भी ट्रायल एंड एरर मेथड में पढ़ने के टाइम में, अभी मान लीजिए मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं, ये शॉर्ट और ये लॉन्ग, ऐसे बड़ा लिखने के बदले हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ताकि आपको मालूम पड़े कि मैं बड़ी ऊ की बात कर रही हूँ, ये छोटी ऊ की बात कर रही हूँ। शॉर्ट साउंड का क्या सिंबल है, ऐसा है, लॉन्ग साउंड का क्या सिंबल है, ऐसे है, करेक्ट? तो हम ओ, ओ पढ़ेंगे, पहले हम इसका वर्ड्स देखेंगे, बाद में इनका ओ का वर्ड्स देखेंगे। अभी मान लीजिए इसको, यहाँ पे एक वर्ड रख रही हूँ, तो मैं इसको कैसे पढ़ूंगी, मान लीजिए मैं इसको ऐसे पढ़ रही हूँ, बूक, बूक हो गया, क्या हो गया, अगर मैं इसको ऊ डाल रही हूँ तो बह ऊक, बूक हो गया, तो यहाँ पे ये क्या आएगा, ये ऐसा आएगा, बह उक, बुक, बह उक, बुक, तो ये बुक है, बुक नहीं है। ओके, नेक्स्ट, तो वर्ड्स आप लिखिए जो छोटी ऊ का साउंड करता है, बड़ी ऊ का साउंड ऊ डबल ओ स्पेलिंग आ रहा है करके लिख मत दीजिए, आप उच्चारण करके देखिए कि वो शॉर्ट साउंड आ रहा है, लॉन्ग साउंड मत टाइप कीजिए, शॉर्ट साउंड वाले ऊ ही वर्ड्स लिखिए। यस, श्वेता बोल रही है लुक, करेक्ट, लिखिए। हाँ, मंजरी जिंदाल बोल रही है कुक, ये संजू लुक बोल रही है, हुक बोल रही है, ज्योति सोनी जी हुक बोल रही है, वेरी गुड। तो देखिए, आपको मालूम पड़ रहा है अभी, लुक एंड देन वी हैव गुड, ओके, गुड। और क्या लिख रहे हो आप, बुक ऑलरेडी लिखा हुआ अनीता पटेल, अनीता पाए, ओके, टुक लिख रहे हो, और इंदू जी टुक ऑलरेडी लिखा हुआ है, ओके। अभी देखिए ज्योति सोनी जी, आपने शूट टाइप किया है, शूट में क्या आ रहा है, शूट, अगर मैं इधर इधर लिखूंगी ना,
मान लीजिए मैं इसको यहाँ कर देती हूँ। ओके, अगर मैं यहाँ पर लिखूंगी ना, आपने जो लिखा है, तो मैं पढ़ रहे उट, शुट, शुट, शुट हो रहा है। शूट हम कैसे बोलते हैं? ऊट, शूट, ये वाला यहाँ पर आएगा, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ, ध्यान दीजिए। मेक श्योर व्हेन यू ब्लेंड, ये वाला वो आना चाहिए, ये वाला नहीं आना चाहिए। ओके, तो गलत मत टाइप कीजिए। और क्या, बूट, बूट, बुट। अगर इंदु जी मैं ये पढ़ूंगी तो ये क्या हो जाएगा? ये बूट है। अगर मैं पढ़े बुट, बुट, बुट हो जाएगा। ओके, तो बड़ा वाला वो मत टाइप कीजिए, आपको डबल ओ आ रहा है करके फटाफट उसमें मत टाइप कीजिए। तो मैं अभी लिख रही हूँ और भी वर्ड्स, देखिए। उड, वह, उड नहीं बोलते हम इसको, उड, उड। यस, श्वेता बोल रहे हैं उड, वेरी गुड। ओके, हुक का ऑलरेडी लिखा हुआ बेटा, ज्योति सोनी जी। ये देखिए, ये पढ़िए, स्ट, उड, स्टूड, उड, स्टूड। ये स्टूड नहीं पढ़ते हैं हम। फुट, फुट, फुट। ओके, सो ऐसे सारे वर्ड सब में ऊ आता है, देखिए। मदरहुड, चाइल्डहुड जब हम बोलते हैं तब ये हुड करते हैं। ओके, मदरहुड, चाइल्डहुड, हम जब वर्ड्स लिखते हैं तब ये हुड ही लिखते हैं। ओके, वुल, वूल नहीं बोलते हैं, वुल, वुल, वुल। अंडरस्टूड, अंडरस्टूड अभी बोलते हैं, तो अभी ये अंडरस्टूड करते हैं, तो आप ये भी लिख सकते हो। अंडर, अंडरस्टूड, अंडरस्टूड। ओके, एनीथिंग एल्स? शुक, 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 शुक। बेटा फूड, कूल सब ऊ आ रहा है, देखो रेणु जी। मून लिखा आपने, म, उन, मुन, मुन थोड़े पढ़ोगे आप, मून, मून, ऊ आ रहा है। वैसे फूड बोलते हैं इसको, फूड, फूड ऐसे नहीं बोलते हैं। कूल, ज्योति सोनी जी आपने कूल टाइप किया है, तो कूल में क्या, कुल से, अगर मैं इसको ऐसे पढ़ूंगी या ऐसे पढ़ूंगी, इसको पढ़ूंगी तो क, कुल, कुल, कुल हो जाएगा। कूल, कूल। कौन सा सही आ रहा है, कुल की कूल? कौन सा सही आ रहा है, पहला वाला या दूसरा वाला? बताइए। तो आपने जो लिखा है कुल, यहाँ पर नहीं आएगा, वो ऊ में आएगा ना, सेकेंड वाला सही आ रहा है ना बेटा? हाँ, करेक्ट ज्योति सोनी। तो आप समझिए, आप वर्ड्स ऊ आ रहा है करके मत लिखिए, आप उच्चारण करके देखिए, वो ऊ आ रहा है कि उ आ रहा है। बोर्ड नहीं दिख रहा है? अभी दिख रहा है ना? हाँ, ऑल राइट, क्लियर। तो अभी हम ऊ वाले वर्ड्स लिखे हम, अभी हमने उह, उह वाले वर्ड्स लिखे, और फिर अभी ऊ वाले वर्ड्स लिखेंगे। ओके, रब करूं, बोर्ड रब करूं मैं? राइट, बहुत सारे बड़ी ऊ की मात्रा वाले वर्ड्स बहुत सारे हैं। अभी देखिए तो आपको ये वाले जो हैं, बहुत सारे वर्ड्स आएंगे आपको, ठीक है ना? तो यहाँ पे देखिए, अभी देखिए, अभी टाइप कीजिए अभी, हाँ, सून, मून, नून, ये सब जो है, देखिए, सून, मून, नून, ऊन, सब में ऊ, ऊ बड़ी ऊ आ रही है, देखो, है ना? फूड, यस, यस, मंजूरी जिंदाल बोल रहे हैं नून, सून, श्वेता बोल रही है फूड। यस, सो ऐसे करके आपको, अभी अभी आप ऊ का उच्चारण का देख सकते हैं, जैसे कि ये देखिए, ऊफ, ऊम, ऊट। हाँ, सब लोग आवाज करके जोड़ जोड़ के पढ़िए, ऐसे ही मत स्पेलिंग लिखे, ऊप, ऊप, लूप। ग्रूम करके लिखा है मंजरी जिंदाली ने, श्वेता जी ने लिखा है पूल, वेरी गुड। ग्रूम लिखा है, ग, ऊम,
ग्रूम, ओके। रूट ऑलरेडी लिखा हुआ है बेटा, श्वेता जी लिखा हुआ है। इंदु ने लिखा है गून, यस गून, ही इज अ गून, ओके। रूम ऑलरेडी लिखा हुआ है श्वेता जी, तो लिखा हुआ है तो वापस वो मत लिखिए, देखिए बोर्ड में क्या लिखा है। मूड, मूड, ओके। ब ऊट, बूट, देन टूल, टूल, कूल, यहाँ पर अभी आएगा देखो कूल, वहां पर नहीं आएगा। यस, अनीता राय बोल रहे हैं फूल, फूल, वेरी गुड। अनीता पाल है क्या? पाए, अनीता पाए, ओके पाल, ओके अनीता पाल है, नॉट सॉरी। सो अनीता पाल इज सेइंग फूल। श्वेता जी बोल रहे हैं जूम, वेरी गुड, देखिए हम जूम में बैठे हैं, जूम। रूट लिखा है कि रूल लिखा है संजू निशा जी? रूल नहीं है, रूट ऑलरेडी लिखा है बेटा। ओके, सो लाइक दीज वर्ड्स यू कैन राइट, कीप ऑन गोइंग मोर एंड मोर, देखिए ये भी बता सकते हैं आप, देखिए स्पून, स्पून, तो इसमें सब क्या आ रहा है? ऊ, बड़ी ऊ की मात्रा आ रही है, देखिए, राइट, स्पून। Then we can write here. I've already written moon, noon. Read this one. Let me see. ये क्या पढ़िए देखो, क्या पढ़ना है इसको? स्कूप, स्कूप, क्या है ये? स्कूप, स्कूप, मुझे एक स्कूप आइसक्रीम दीजिए। स्कूप माने ऐसे एक आइसक्रीम में आपने देखा होगा, एक चम्मच जैसे रखे होंगे, उसको एक स्कूप करके। स्कूल, करेक्ट, स्कूल लिखा है संजू निशा जी ने, मंजरी जी ने लिखा है स्कूल, वेरी गुड, स्कूल। देखिए यहाँ पे क, ये क्या कर रहा है? ख का आवाज कर रहा है, च का नहीं कर रहा है, ऑलरेडी आपको सिखाया हुआ है। स्कूल, तो यहाँ पे दो डायग्राफ है स्कूल में, ओके। ग्रूम ऑलरेडी बोला हुआ है बेटा, ग्रूम लिखा हुआ है, यस। स्टूल, करेक्ट, स्टूल बोला है ज्योति सोनी ने, वेरी गुड, स्टूल। अभी देखिए ये पढ़िए, देखो मैं, ये क्या है? कॉन्सोनेंट ब्लेंड, देखिए साथ साथ में जब दो कॉन्सोनेंट आते हैं कॉन्सोनेंट ब्लेंड है। ब र ऊम, इसको अगर मैं छोटा मान लीजिए, मैं इसको छोटा पढ़ रही हूँ, ब र उम, ब्रुम, ब्रुम आ रहा है, तो मैं अभी इसको बड़ा पढ़ूंगी, ब्रूम। ब्रूम माने क्या? जो झाड़ू होता है उसको ब्रूम बोलते हैं, है ना? जो दूल्हा होता है ब्राइड ग्रूम बोलते हैं, और झाड़ू को क्या बोलते हैं? ग्रूम, ब्रूम, ग्रूम। रूम ऑलरेडी लिखा हुआ है बेटा, देखिए जो लिखा हुआ है ऑलरेडी, ओके। अभी यहाँ पर आएगा आपका टूथ, ओके, टूथ। यहाँ पे देखिए दो डायग्राफ है, ट ऊ त, यहाँ पे त साउंड कर रहा है, ध नहीं कर रहा है, देखिए टूथ, ओके। नेक्स्ट, और क्या लिखें? ये देखिए जू, जू हुआ ना, जू। अभी बोर्ड रब करूं मैं, आपने लिख लिया। भूत, श्वेता जी बता रहे हैं भूत, वेरी गुड, भूत। टेलीफोन, भूत, ऐसे वाले भूत, ओके। अभी मैं यहाँ पे बोर्ड रब कर रही हूँ ताकि मैं और वर्ड्स लिख पाऊं। भूत, यहाँ पे देखिए दो डायग्राफ आ रहे हैं, भूत। ये पढ़िए देखो, मैं, बच्चों को बहुत पसंद है। ये क्या है? क आर, कार्टून, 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 इसको कार्टून, टून ऐसे, टून, ऊ बड़ी ऊ है, कार्टून। फूल जब खिलता है उसको क्या बोलते हैं? द फ्लावर ब्लूम्स, ब्लूम्स, ब ई ऊम्स, ब्लूम्स, ग्लूम, ओके। देन लूम, ल ऊम, ग्लूम, सब बड़ी है, ओके, क्लियर।
बाथरूम, हाँ रूम ऑलरेडी लिखा है, आप बाथरूम बोलो, स्टडी रूम बोलो, कुछ भी रूम बोल लीजिए। वेरी गुड, श्वेता बोल रहे बाथरूम, वेरी गुड। अभी यहाँ पर और थोड़े वर्ड्स लिख लेते हैं, फिर बाद में हम ड्रूल, ड्रूल का मीनिंग क्या है? ड्रूल माने जो बच्चा जब मुंह से, आप छोटा बच्चे रहते हैं, मुंह से आप सलाइवा जो है बाहर आती रहती है, हाँ, तो उसको ड्रूलिंग, ही इज ड्रूलिंग। या अगर बहुत टेस्टी खाना है तो मुंह से पानी निकलता है ऐसे, तो इसे ही इज ड्रूलिंग करके, जो उसको बोलते हैं ड्रूल, ड्रूल। ओके, देन वी हैव soon, we have boon. Please read this. अभी उन्होंने बाथरूम लिखा तो मैंने क्या लिखा है यहाँ पे? म अ श, मश र ओ, मशरूम। यहाँ पे देखिए दो डायग्राफ है, एक ऊ मात्रा है और एक श है। म अश, मशरूम, मशरूम। ट्रूल क्या लिखा है बेटा रेणु देवी? ट्रूल क्या होता है? ओके, यस, सो यू कैन इवन राइट बूस्ट। Boost is the secret of my energy. We have to boost our energy. The boost, boost. Okay, that's it. We've seen lot of words today in oo and oo. Any doubts? Please let me know. You write more sentence on these oo and send me. Okay. Today we learned the sight word which is put. Okay. Anything else? Any doubt? Please let me know. You can unmute and ask me if there's any doubt. It's already 12, so we can wind up for today's session. Yes, any doubts? Kindly say doubt, type D, अगर doubt है तो D type कीजिए। हाँ, वेरी गुड ज्योति सोनी जी। ये रूल जो है, हम ये जो डोर ज्योति सोनी जी ने पूछा है कि डोर, हाँ ये ही मुझे चाहिए, आपको सवाल पूछना है। ज्योति सोनी बोल रहे हैं डोर कैसे पढ़ने का, यहाँ पे ऊ भी नहीं आ रहा है, ऊ भी नहीं आ रहा है, तो कल हम इसके बारे में पढ़ेंगे। जो डो ओ ओ साउंड कर रहा है, जो ओ का लॉन्ग साउंड करेगा, कभी कभी जो डबल ओ है, ओ का लॉन्ग साउंड करेगा, वो हम कल पढ़ेंगे। और वर्ड्स जो हैं ऊ, जैसे हमने कल देखा, आज ई के बारे में देखा था कि तीन तरीके के साउंड करते हैं, वैसे ऊ भी है, ऊ करते हैं और ओ का लॉन्ग साउंड भी निकालते हैं। वो वाले वर्ड्स हम देखेंगे, जैसे डोर है, फ्लोर है, वो वर्ड्स हम कल देखेंगे। वेरी गुड ज्योति सोनी जी, आई अप्रिशिएट लाइक दिस ओनली। अगर आपने साउंड करके पढ़ा है, इसीलिए आपको ये डाउट आया, देखो, तो इसीलिए मैं बोलती हूँ साउंड करके पढ़िए, तो आपको डाउट आएगा तो आप मुझसे पूछ सकते हो, मिस ये वर्ड पढ़ना नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, तो आपको मैं वैसे भी मैं समझा दूंगी, थोड़ा एक एक करके आपको रूल्स बता रही हूँ। मैं नहीं आ रहा है तो आप डाउट पूछिएगा, तो वो ट्रिकी वर्ड हो सकता है या वो और एक रूल भी हो सकता है, तो ये इसको हम कल पढ़ेंगे ऐसा बच्चों। ओके, very good. Yes, others say they are clear. So that's it. No doubts. Yes. Thank you. Thank you, beautiful ladies. And I hope you all are enjoying the class. Yes. Okay. Good, good. Thank you. Jai Vidya Shakti, Jai Bharat, Jai Hind.